देखो देखो दोस्तों, पापा की परियां आजकल काफी चालाक होती जा रही है। ये लड़की अपने पापा के पैसा बचाने के लिए घर में ही ढेर सारे टेनिस बॉल को लेकर उसे बीट से काटकर एक चेयर पर बॉल को कुछ इस प्रकार सजाकर रख देती है और इसे एक ट्यूब से घेरकर इस पर खूब सारा एक्सपॉक्सी डालकर बॉल को अंगुली से धसाता है। अब चेयर में ड्रिलर मशीन से छेद कर एक बैडमिंटन को ड्रिलर मशीन से चेयर में सेट करती है। अब पापा की परी कुछ गजब बना दिया जिसे देखकर आप भी दीवाना हो जाएंगे, पर वो देखने से पहले बेटे मुझे इग्नोर मत करना। मैं दुर्गा माता हूँ। आज जो भी मुझसे मांगेगा मैं तुम्हें दूंगी, मगर तुम्हें मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक कर फॉलो करना होगा और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में जय माता दी जरूर लिख देना। लास्ट में लड़की ने अपने गजब के टैलेंट से खूबसूरत और टिकाऊ चेयर बना दिया जिसे देखकर आगे वाली पागल ही हो गई।